हेलो फ्रेंड्स, केजी क्लासेस में आपका स्वागत है। आज हम आपको द पोर्ट्रेट ऑफ ए लेडी बाई खुशवंत सिंह थर्ड पार्ट के बारे में बताएंगे। व्हेन आई वेंट अप टू यूनिवर्सिटी आई वाज गिवन ए रूम ऑफ माय ओन। द कॉमन लिंक ऑफ फ्रेंडशिप वाज स्नैप्ड। माय ग्रैंड मदर एक्सेप्टेड हर सेक्लूशन विद रेजिग्नेशन। शी रेयरली लेफ्ट हर स्पिनिंग व्हील to talk to anyone. From sunrise to sunset she sat by her wheel spinning and reciting prayer. Only in the afternoon she relaxed for a while to feed the sparrow. While she sat in the veranda breaking the bread into little bits, hundreds of little birds collected round her creating a veritable bedlam of chirpings. Some came and perched on her legs, others on her shoulders, some even sat on her head. She smiled but never shooed them away. It used to be the happiest half hour of the day for her. When I decided to go abroad for further studies, I was sure my grandmother would be upset. I would be away for 5 years, and at her age one could never tell. My grandmother could. She was not even sentimental. She came to leave me at the railway station, but did not talk to show any emotion. Her lips moved in prayer. Her mind was lost in prayer. Her fingers were busy telling the beads of her rosary. Silently she kissed my forehead, and when I left I cherished the moist imprint as perhaps as the last sign of physical contact between us. Seclusion means loneliness, ekakipan. Spinning wheel means cotton thread making machine, charkha. Veritable means agreeable, yathart. Bedlam means a mad house, pagalkhana. Chirping means twittering, chechiana. Sentimental means emotional, bhavok. Beads of her rosary means wooden balls used in God's prayer, jap karne ki mala. Cherished means treasure, sanjoye rakha. जब मैं विश्वविद्यालय पहुंच गया तो मुझे अलग से कमरा दे दिया गया। हमारी मित्रता की सांझी कड़ी टूट चुकी थी। मेरी दादी ने अपना एकांतवास व्यक्त भाव से स्वीकार कर लिया था। वह किसी से बात करने के लिए चरखा कातना शायद ही कभी छोड़ती थी। वे सूर्योदय से सूर्यास्त तक चरखे पर बैठी सूत काटती और प्रार्थना गाती रहती थी। केवल दोपहर में वे गौरैया को दाना चुगाने के लिए कुछ समय के लिए आराम करती। जब वे बरामदे में बैठकर रोटी के छोटे छोटे खंड करती थी तो सैकड़ों छोटी छोटी चिड़ियाँ उसके चारों ओर एकत्र हो जाती और चींची करके एक हकीकत का पागलखाना बना देती थीं। कुछ आकर उसकी टांगों पर बैठ जाती, कुछ उसके कंधों पर बैठ जाती। वे मुस्कुराती रहती थीं परंतु उन्हें कभी नहीं भगाती थी। यही आधा घंटा उनके लिए सारे दिन में सर्वाधिक आनंददायक होता था। जब मैंने आगे की पढ़ाई करने के लिए विदेश जाने का निश्चय किया तो मुझे यकीन था कि मेरी दादी परेशान हो जाएंगी। मुझे 5 सालों के लिए दूर रहना था तथा उनकी अवस्था में कोई विश्वास से कुछ नहीं कह सकता था, परंतु मेरी दादी बता सकती थी। यहाँ तक कि वे भावुक नहीं हुई। वे मुझे रेलवे स्टेशन तक छोड़ने आई, परंतु ना तो वे बोली और ना ही कोई भाव दिखाया। उनके होंठ प्रार्थना कर इस समय हिलते रहे। उनका मन प्रार्थना में खोया हुआ था। उनकी उंगलियां अपनी माला फेरने में व्यस्त थीं। चुपचाप उन्होंने मेरे माथे पर प्यार दिया और उस भीगी छाप को मैंने हमारे मध्य भौतिक संबंध की अंतिम निशानी मानकर मन में सजोए रखा। व्हाट दैट वाज नॉट सो आफ्टर 5 ईयर्स आई केम बैक होम एंड वाज मेट बाई हर एट द स्टेशन। शी डिड नॉट लुक ए डे ओल्डर। शी स्टिल had no time for words, and while she clasped me in her arms I could hear her reciting her prayer. Even on the first day of my arrival her happiest moment were with her
स्पैरो होम सी फैड लॉन्गर एंड विथ फ्राइवोलस रिब्यूक्स इन द इवनिंग ए चेंज केम ओवर हर सी डिड नॉट स्प्रे प्रे सी कलेक्टेड द वुमेन ऑफ द नेबरहुड गॉट एन ओल्ड ड्रम एंड स्टार्टेड टू सिंग फॉर सीवरल आवर सी थम्प्ड द सिंगिंग स्किन ऑफ द dilapidated drum and sang of the homecoming of barriers we had to persuade her to stop to avoid over straining that was the first time since I had known her that she did not pray clasped embarrassed pyar se niptana chiptana Frivolous rebukes means threats made madly. Gandhi galiyan. Thumbed means beat pita. Dilapidated means very old and worn out. Jeer seen. Persuade means to agree manana. Pruntu aisa nahi tha. 5 saal ke baad main jab ghar wapas aaya aur usne station par mulaqat ki be ek din bhi adhik boodhi nahi dikhti thi. उनके पास अभी भी कुछ कहने के लिए वक्त नहीं था और उनके जब उन्होंने मुझे अपने बाहों में लगा लिया तब मैं उन्हें प्रार्थना गाते सुन सकता था फिर भी मेरे आगमन के एक दिन पूर्व भी उसके सबसे अधिक खुशी के क्षण गौरैया के साथ ही थे जिनको वे पहले से काफ़ी देर तक गंदी गालियाँ देकर खिलाती रहीं सायंकाल उनमें एक परिवर्तन आ गया उन्होंने प्रार्थना नहीं की उन्होंने पड़ोसी औरतों को एकत्र किया एक पुराना ढोलक लिया तथा गायन आरम्भ कर दिया वे कई घंटे तक जर्जर ढोलकी की ढीली ढाली चमड़ी को पीटती रहीं तथा योद्धाओं की घर वापसी के गीत गाती रहीं हमें उन्हें जरूरत से अधिक मानसिक दबाव से बचने के लिए गायन बंद करने के लिए मनाना पड़ा जब मैं उन्हें जानता था यह पहला अवसर था जब उन्होंने प्रार्थना नहीं की द नेक्स्ट मॉर्निंग सी वाज टेकन इल इट वाज ए माइल्ड फीवर एंड द डॉक्टर टोल्ड अस दैट इट would go but my grandmother thought differently she told us that her end was near she said that since only a few hours before the close of the last chapter of her life she had omitted to pray she was not going to waste any more time taking to us we protested but she ignored our protest she lay peacefully in bed praying and telling her beads Even before we could suspect, her lips stopped moving and the rosary fell from her lifeless fingers. A peaceful pallor spread on her face and we knew that she was dead. We lifted her off and bed and as is customary, laid her on the ground and covered her with a red shroud. After a few hours of mourning, we left her alone to make arrangements for her funeral. In the evening, we went to her room with a crude stretcher to take her to be cremated. The sun was setting and had lit her room and veranda with a blaze of golden light. We stopped halfway in the courtyard all over the veranda and in her room right up to where she lay dead and stiff wrapped in the red shroud thousands of sparrows sat scattered on the floor there was no chirping we felt sorry for the birds and my grandmother fetched some bread for them she broke it into life crumbs The way my grandmother used to and threw it to them, the sparrow took no notice of the bread. When we carried my grandmother's clothes off, they flew away quietly. Next morning, the sweeper swept the bread crumbs into the dustbin. Protested means opposed, विरोध किया. Pallor means paleness, पीलापन. Customary means traditionally, पारंपरिक. Shroud means a cloth covering the corpse, शव के ढकने का कपड़ा. Crude means in a raw state, रक्षता से. A stretcher means an appliance for carrying the body. Thuttery crumbs means pieces of bread, टुकड़े या खंड. अगली सुबह वे बीमार हो गई थी. हल्का बुखार था तथा डॉक्टर ने बताया कि यह
उतर जाएगा, परंतु मेरी दादी भिन्न तरीके से सोचती। उन्होंने हमें हमसे कहा कि मेरा अंत निकट है। उन्होंने कहा कि वे अपने जीवन के अंतिम अध्याय को बंद करने के कुछ घंटे प्रार्थना करना भूल गई थी, अतः उनके पास हमसे बातों में समय बर्बाद करने की फुर्सत नहीं थी। हमने विरोध किया, परंतु उन्होंने हमारे विरोधों को नकार दिया। वे बिस्तर पर शांतिपूर्वक लेटी हुई प्रार्थना कर रही थी तथा माला जप रही थी। इससे पूर्व की हमें शंका भी होती, उनके होंठ हिलने बंद हो गए थे तथा माला उनकी बेजान उंगलियों से गिर गई। उनके चेहरे पर एक शांत पीलापन फैल गया तथा समझ गए कि वे मर चुकी हैं। हमने उन्हें बिस्तर से उठाया तथा परंपरा के अनुसार जमीन पर लेटाकर लाल कफन से ढक दिया। कुछ घंटे दुख प्रकट करने के पश्चात हम उन्हें अकेला छोड़कर उनके दाह संस्कार का प्रबंध करने चले गए। शाम को हम दाह संस्कार के लिए अर्थी लिए हुए उनके कमरे में दाखिल हुए। सूर्यास्त हो रहा था और उनके कमरे व बरामदे को सुनहरी रोशनी की चमक से जगमगा दिया था। हम आंगन के बीच में ही रुक गए, पूरे बरामदे में तथा उनके कमरे में ठीक वहाँ तक जहाँ वे कफन में ढकी हुई थी कठोर लेटी थी। छत में हजारों गौरैया छत पर बिखरी बैठी थी, कोई चहचहाट नहीं थी। हमें चिड़ियों के लिए दुख महसूस हुआ और माँ उनके लिए रोटी लाई ले आई। उन्होंने जैसे मेरी दादी किया करती थी रोटी खंड खंड करके उनके पास फेंक दिए। गौरैया ने उनकी ओर बिल्कुल गौर नहीं किया। जब हम अपनी दादी का शव लेकर चले गए, वे फुर से उड़ गईं। अगले दिन सुबह जमादार ने रोटी के खंड झाड़ू से एकत्र करके कूड़ादान में डाल दिए। थैंक्स, बेस्ट ऑफ लक।